दोस्तों, मौसम में बदलाव हो रहा है। ठंड जा रही है और धीरे धीरे तापमान बढ़ रहा है। जाती हुई ठंड कई बीमारियों को छोड़कर जाती है, जिसमें खांसी, सर्दी, जुकाम, गले की खराश, मांसपेशियों में दर्द, सिर दर्द, थकान और कमजोरी शामिल है। इस मौसम में जो सबसे बड़ी समस्या है वह है छाती और गले में बलगम यानी कफ जमना। छाती में जमा कफ आपको काफ़ी परेशान कर सकता है। इससे आपको घरघराहट, सोने में परेशानी, गले में खराश, स्वाद बिगड़ना और बेचैनी जैसी समस्याएं हो सकती हैं। दोस्तों, छाती में बलगम जमना सामान्य है, जो आमतौर पर अपने आप ठीक हो जाता है। हालांकि अगर किसी व्यक्ति को नियमित रूप से छाती में जकड़न महसूस होती है, तो वह अन्य कई गंभीर लक्षणों के कारण हो सकता है। छाती में हमेशा कफ रहना, एसिड रिफ्लक्स, एलर्जी, दमा, बैक्टीरियल और वायरल संक्रमण, क्रोनिक ब्रोंकाइटिस, सीओपीडी, फाइब्रोसिस और फेफड़ों की दूसरी समस्याओं की वजह से हो सकता है, जिसका तुरंत इलाज किया जाना जरूरी है। सर्दी, खांसी और गले में जमा कफ से छुटकारा पाने के लिए बार बार एंटीबायोटिक दवाओं का इस्तेमाल करने से आपको कई दुष्प्रभाव हो सकते हैं। इसलिए हर बार गोली लेने से बचना चाहिए। इससे छुटकारा पाने के लिए आज हम आपको एक देसी इलाज बताने जा रहे हैं। तो आइए जानते हैं उन उपायों के बारे में। इसमें सबसे पहले है गुड़। भोजन के बाद थोड़े से गुड़ का सेवन करना काफ़ी फ़ायदेमंद है, क्योंकि गुड़ की तासीर गर्म होती है और इसके दोहरे फ़ायदे हैं, क्योंकि यह कफ को कम करने के साथ ही पाचन क्रिया को भी बेहतर बनाता है। दूसरा है शहद और नींबू। शहद और नींबू का पानी, 1 चम्मच शहद और 2 चम्मच नींबू का रस गर्म पानी में मिलाकर पिएं। इस उपाय से गला साफ होगा, क्योंकि नींबू बलगम को काटने का काम करता है और शहद से गले को आराम मिलता है। तीसरा उपाय है तुलसी और अदरक। तुलसी, सौंठ, अदरक और शहद जैसी चीज़ों का सेवन कफ को कम करने में रामबाण है और इन्हें किसी भी तरह से डाइट में शामिल कर सकते हैं। इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। अगला, काली मिर्च। सबसे पहले काली मिर्च के कुछ दानों को अच्छी तरह से पीस लें। 2 कप पानी गर्म करें और काली मिर्च का पाउडर उसमें मिक्स कर दें। जब पानी उबलकर 1/4 रह जाए तो इसे छान लें। अब इसमें 1 चम्मच शहद मिलाकर अच्छी तरह से मिक्स करें। आपको इसका सुबह शाम दोनों समय सेवन करना है। अगला है पानी के नमक वाले पानी के गरारे। यह एक गले में खराश से निपटने का सबसे आसान तरीका है। यह सुरक्षित और तत्काल राहत प्रदान करता है और गले में मौजूद बैक्टीरिया को ख़त्म करने में प्रभावी है। इसे तैयार करने के लिए 1 कप गर्म पानी लें और उसमें आधा चम्मच नमक मिलाएं और अच्छी तरह से मिलाएं और फिर गरारे करें। आगे दोस्तों, काढ़ा। इसे मूल रूप से सूखे मसाले और जड़ी बूटियों से तैयार किया जाता है। इसका लाभ और औषधीय गुणों को पाने के लिए सबसे अच्छा तरीका यही है कि आप इसमें अदरक, शहद और तुलसी के पत्ते ज़रूर मिक्स करें। तुलसी के पत्ते, काली मिर्च और अदरक को एक साथ पीस लें और उन्हें पानी में उबाल लें। इसे मीठा करने के लिए आप इसमें कुछ थोड़ा शहद मिला सकते हैं। यह काढ़ा सर्दी और खांसी के लिए अद्भुत काम करता है। आगे दोस्तों, लहसुन। आप कफ जमने की समस्या से छुटकारा पाने के लिए लहसुन खा सकते हैं, क्योंकि लहसुन की तासीर गर्म होती है। यह सर्दी जुकाम से बचने में मदद करता है। इसके अलावा गुड़ खा सकते हैं। गुड़ की तासीर और गर्म होती है और गुड़ के सेवन से सीने और गले में जमा कफ साफ हो जाता है। अगला उपाय है दोस्तों, एसेंशियल ऑयल। कुछ एसेंशियल ऑयल श्वास और छाती में जमा कफ को ढीला कर देते हैं। कुछ तेल श्वसन पथ को संक्रमित करने वाले बैक्टीरिया के विकास को रोकते हैं। इसमें दालचीनी, तुलसी, पुदीना, रोजमेरी, अजवाइन और ऑर्गेनो का तेल शामिल है। तो दोस्तों, ये थे कुछ घरेलू उपाय जो आपको कफ और बलगम से छुटकारा दिलाएंगे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में लगे बेल आइकन को ज़रूर दबा देना, ताकि नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। अब अपने दोस्त को इजाज़त दीजिए। फिर मिलते अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।